बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज सोमवार 26 फरवरी और आने वाले मज़ीद 24 से 48 घंटों के दौरान मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा, कौन कौन से इलाकों में बारिश का इम्कान, बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। ताज़ा तरीन अपडेट के मुताबिक बारिशों का पहला सिलसिला कल से पाकिस्तान के चारों सूबों में दाखिल हो चुका। आज भी कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और पंजाब के बहुत से इलाकों में बारिशों का इम्कान, जबकि सिंध में तेज़ गर्दालुद हवाएं चलने और मतला जुज़वी व बरआलूद रहने की तवक्को है। तफसीलात के मुताबिक बारिशों का यह सिलसिला हतमी नहीं होगा, बल्कि मुलगीर बारिशें जुमेरात से एतवार तक चारों सूबों में वक्फे वक्फे से शिद्दत के साथ जारी रहेंगी। इस दौरान अगले 24 से 36 घंटों के दौरान पंजाब के ज़्यादातर अजला में मतला बरआलूद रहने के अलावा डेरा गाजी खान, रहीम यार खान, लिया, फतेहपुर, तौंसा, डेरा गाजी खान और रहीम यार खान समेत राजनपुर, मियांवाली, साहिवाल, ओकाड़ा, पाकपतन शरीफ, जेहलम, अटक, चकवाल और सरगोदा डिवीजन के बाज़ इलाकों में बारिश का इम्कान। खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर इलाकों में गरज चमक के साथ हल्की से दरमियानी बाज़ जगहों पर तेज़ बारिश मुतवक्के, जबकि लसबेला की चवरान, वाश्क और चागी समेत मकरान में मूसलाधार बारिशों का इम्कान, जबकि बलूचिस्तान के दीगर इलाकों में भी अच्छी बारिशें मुतवक्के हैं। सिंध भर में मौसम सर्द और खुश्क रहने के अलावा तेज़ गर्दालुद हवाएं चल सकती हैं, ताहम चंद एक इलाकों में हल्की बूंदाबांदी का भी इम्कान है। हाज़िर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। अल्लाह हाफिज़।